सर जितनी भी छाती की प्रॉब्लम्स होती हैं इनमें काफ़ी कॉमन सिम्टम पाए जाते हैं, जैसे कि खांसी का आना, सांस चढ़ना। तो ऐसे अलग करते हो आपको कि ये कैसे इन डिफ्रेंशिएट कैसे किया जाता है इनको? ये हम हिस्ट्री लेते हैं। पहले कोई भी पेशेंट आता है तो पहले हम उसमें हिस्ट्री लेते हैं, डिटेल में पूछते हैं कि पेशेंट को कब से प्रॉब्लम है, कितनी प्रॉब्लम है, एसोसिएटेड और प्रॉब्लम्स क्या है, जैसे फीवर है कि नहीं है। और उसके बाद हम पेशेंट को एग्जामिन करते हैं। फिर उसके बाद टेस्ट किए जाते हैं पेशेंट के। टेस्ट में हम जैसे कि एक्सरे, ब्लड के टेस्ट किए जाते हैं। उसके बेसिस पे हम पेशेंट को डायग्नोज करते हैं कि पेशेंट किस कैटेगरी में क्या डायग्नोज है, क्या डिजीज़ है। फिर उसके बेसिस पे पेशेंट को ट्रीट किया जाता है।